किस किस्म का कबूतर लेके आए? जख्म ठीक होने की किता इन्ने मेरी सब तो लाडली ते मैगी कबूतरी ना जोड़ा बना लिया। मेरी अन्नी सीधी सादी ते शरीफ कबूतरी सी जिहड़ी कदी किसी कबूतर वाल अख चुक के नहीं वेखदी सी। जदों तेरा कबूतर है ओदे पीछे पीछे वे। ए कोई आम कबूतर नहीं जे, ए बड़ा नस्ली कबूतर है। ओ की कहंदे ने ओनू, हाँ ओ कासद कबूतर जेड़े पैगाम लेके जांदे ने ते पैगाम लेके आंदे ने।